अक्सर आपने देखा होगा कि मोटरवे के ऊपर आप सफ़र कर रहे हैं, कराची, हैदराबाद या इस इलाकों में आपको पता है जो वीरान जगह होती है मोटरवे के ऊपर, तो आपकी गाड़ी हादसे का शिकार हो गई है और आपकी गाड़ी के जो फ्रंट बम्पर होता है वो टूट गया, ठीक है जी। तो आपने सबसे पहले क्या करना होता है, कुछ लोगों को तो बम्पर खोलने का पता ही नहीं होता कि ये बम्पर खोलते कैसे हैं, ठीक है जी। तो मैं आपको बताने लगा हूँ कि बम्पर आपने खोलना कैसे है, और अगर आपकी गाड़ी का बम्पर टूट गया है तो उसके साथ आपको पता है इंडिकेटर लगे होते हैं, उसके बाद नंबर प्लेट लगी होती है, तो आपने सबसे पहले चीज़ें कलेक्ट करनी है अपनी, ठीक है जी। उसके बाद आपने आना है कि इसको आपने खोलना कैसे, ठीक है जी। मैं अब आपको बताता हूँ कि ये बम्पर आपने खोलना कैसे। देखें आप इसकी साइडों पे ना, देखें ये नट लगे हुए हैं, ठीक है जी। ये जो नट लगे हुए हैं आपके पास पिचकास होना चाहिए, आप इस नट को आप यहाँ से खोलेंगे, ठीक है जी। खोलने के बाद आपने इसको नीचे रख देना है आराम से, ये पेज खोल के जी यहाँ पे, और आप इसको क्या करेंगे, आराम से नीचे ये उतार लेंगे, ठीक है जी। ये खोल के आप देखेंगे अगर ये इशारा टूटा हुआ है तो आप इस इशारे को दोबारा देखें, ये हम खोलेंगे इसको यहाँ से। ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं होता, ठीक है। इसलिए मैं आपको वीडियो डिटेल में बता रहा हूँ ताकि अगर खुदा ना खासा आपके साथ किस तरह का हादसा पेश आए तो ये काम आप खुद कर सकें, ठीक है जी। ये देखें आप, ये हमारा इशारा जो है ये बाहर आ गया, ठीक है जी। ये अब दोबारा मैं घर पे चाहे दूसरा खोलूँगा तो ये इशारा हमारा मुकम्मल के तौर बाहर आ जाएगा, ठीक है। आप इसको खुद खोल लें तो गाड़ी में रख लें, ठीक है जी, ताकि कम से कम ये चीज़ आपकी ज़ाया ना हो, क्योंकि इस वक्त 250-300 रुपये का, 400 रुपये का ये इंडिकेटर, ठीक है जी। अब देखिए ये हमने बाहर खुद खोली। दोबारा इसको जोड़ने के लिए क्या करना होता है, आप इस बम्पर को दोबारा यहाँ पे उठाएंगे और इसका लेवल पहले बराबर करेंगे यहाँ पे, ठीक है जी। ये लेवल बराबर करके ये खड़पे आप यहाँ पे इसके लगाएंगे दोबारा पेचकस के साथ, ये चीज़ यहाँ लग जाएगी दोबारा, ठीक है जी। अब नज़ीर आपको मैं बताने लगा हूँ कि हमने गाड़ी का बम्पर जो है वो उसके साथ जो लगी हुई हैं इंडिकेटर वगैरह वो हमने खोल लिया है। अब जो उसके साथ आपको पता है कि नंबर प्लेट भी लगी होती है, तो नंबर प्लेट के साथ जो लगे होते हैं काबले, वो कौन से नंबर के होते हैं, वो होते हैं जी 10 नंबर के, ठीक है। देखिए ये मेरे पास जो पाना मैंने हाथ में पकड़ा हुआ है ये 8 नंबर का है, 10 नंबर का और ये 12 नंबर का, ठीक है जी। मतलब आप इससे 3 किस्म के नट खोल सकते हैं, 8 नंबर का भी, 10 नंबर का भी, ये 12 नंबर का, ठीक है जी। और साथ ही मेरे पास ये 10 नंबर की चाबी भी है, ठीक है ना जी। मैं अब आपको बताऊँगा कि आपने इसको नंबर प्लेट को आपने कैसे खोलना है, ठीक है जी। इधर बाहर आए यहाँ पर देखिए, आप इसको मैं खोलने जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये जब आपका बम्पर खुला हुआ होगा यहाँ से, इसको आप आसानी से खोल सकते हैं, ठीक है जी। ये देखिए हम दोबारा इसको खोल के मैं आपको बताने लगा कि इसको आप नंबर प्लेट को कैसे बाहर लगा लेंगे। ये जो चीज़ है ये पाना, ये आप यहाँ पे डालेंगे, ये देखें ना, ये आपके नंबर प्लेट जो है वो ये खुल रही है, ठीक है जी। ये देख लें, और ये इस तरीके से अपनी गाड़ी की जो नंबर प्लेट है आप इसको खुद से खोल सकते हैं, ठीक है जी। ये आप देखिए ये खुल गई है, ठीक है जी। आप अंदर से हाथ डाल के इसको आपने यहाँ से खोलना है, ठीक है जी। ये चीज़ ठीक हो गया। इसको आप दोबारा हाथ डालेंगे तो ये चीज़ आपकी बाहर आ जाएगी, ठीक। ये इसको तरीका होता है दोबारा इसको जोड़ने। अब इसको दोबारा जोड़ना कैसे होता है, आप अपने हाथ में एक नट पकड़ेंगे और इसको आप अंदर से टाइट करेंगे, ये देखिए ना, ये यूँ टाइट करके आप इसको दोबारा ये देखें टाइट हो गई है, ठीक है जी। इसको भी आप दोबारा ऐसे टाइट करेंगे यूँ, ठीक है। अगर ये देखें आप ये टाइट नहीं हो रहा, इसकी वजह क्या है, आपने इसको अंदर वाले साइड हाथ डालना है और ये अंदर से इसको पकड़ना है आपने, ये आपने पकड़ा अंदर से और इसको आप दोबारा यूँ टाइट कर देंगे, ये देखें ना, अब ये टाइट होना शुरू हो गई है, बस, ठीक है जी। इसको आप यहाँ पे आके छोड़ देंगे, ठीक है जी। आप इसके साथ देखें ना, अंदर जो चीज़ें लगी होती हैं, ये यहाँ पे एक फाउंडेशन लगा होता है यहाँ पे, जो बम्पर को यहाँ से ना बराबर रखता है, ये जो चीज़ यहाँ पे। अब इसका नहीं है, इसलिए ये बम्पर हमारा थोड़ा नीचे है, ये बम्पर वैसे यहाँ पे होता है, ये इस जगह पे, ठीक है जी। इसका जो फाउंडेशन होता है वो बम्पर को अपनी जगह पे लेवल पे रखता है यहाँ पे, ये ठीक है जी। फिर आपकी गाड़ी जो है वो खूबसूरत लगती है। अगर ये नीचे होगा तो यहाँ से ये देखें, ये जो गैप है यहाँ से हमारी गाड़ी थोड़ी सी अजीब लगती है, तो इसलिए आप डंटर के पास जाके इसकी फिटिंग करवाएंगे दोबारा यहाँ पे आए इस जगह से, ताकि यहाँ पे कोई जाना गैप ना हो, ठीक है, डिस्टेंस ना हो। ये देखें, ये चीज़ है, समझ आ गई जी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। देखें आपको मैंने ये प्रॉपर तरीका बताया कि ये पाना कौन सा है हमारे पास, 10 नंबर का, 8 नंबर का और 12 नंबर का, ठीक है। और हमारे पास ये की कौन सी है जो है ये 10 नंबर की, ठीक है। ये दोनों चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। और ये जो पिचकास है ये दोनों सबसे खुल जाता है, ठीक है जी। ये मतलब चौरस भी होता है और सीधे मुँह मारा भी होता है, ठीक है जी। इससे आप दोनों पेज खोल सकते हैं। आपके पास कम से कम गाड़ी में जो है वो ये वाला पाना बहुत ज़रूरी है। इससे आपको और क्या मदद हो सकती है कि अगर आपकी गाड़ी का ये जो मिरर है साइड वाला ये ख़राब हो गया, आप इसको भी खोल सकते हैं, ठीक है जी। पिचकास मैं आपको बताता हूँ ये भी, ठीक है जी। आप इस मिरर को कैसे खोलेंगे,
ये देखिए यही चीज़ें यहाँ पे ये काम आती है हमारे, ठीक है ना जी। ये मैंने इसको खोला है तो ये हमने इसको उतार लिया यहाँ से, ये ठीक है, ये उतर गया। अब यही पेचकस हमारा यहाँ पे काम आ रहा है, देखें ये हम इसको यहाँ से ये खोल लेंगे, ठीक है ना जी। ये हम खोल के इसको दोबारा से, तो ये हम खुद, अब आपको पता है कि जो डेंटर होते हैं ये सिर्फ 200 रुपये लेते हैं शीशा लगाने का, ठीक है जी। तो ये कोई बड़ा काम नहीं है। आप यहाँ पे भाई हाथ रखें इसके साथ, और ये जो 3 नट लगे हुए हैं इसके साथ, जो 3 पेज लगे हुए हैं, आप इसको दोबारा ये खोल लें, ठीक है जी। शीशा आपका जो है ये बाहर आ जाएगा, ठीक है। देखें आपको मैं प्रॉपर ये चीज़ें करके बता रहा हूँ। ये दोबारा मैं पेज खोलूँगा तो ये पेज जो है मेरे हाथ में आ जाएगा, और इस तरीके से हमारी गाड़ी का जो शीशा है वो खुल जाएगा मुकम्मल, ठीक है जी। ये देखें, ये आप देखिए ये खुल गया, ठीक है। अब ये चीज़ अक्सर आपको बतानी है, जो मेन चीज़ है ये वाला काबला, ये वाला नट, ठीक है जी। जहाँ से आपकी गाड़ी जब स्पीड में होती है तो ये हवा के प्रेशर से ये नीचे आ जाता है, यूँ जाता है, ठीक है जी। तो आपने इसको क्या करना है, ये चीज़ खोल के आपने ये जो 10 नंबर का है पाना, इसको आपने यहाँ डालना है, और ये आपने ये देखिए ये टाइट हो रहा है यूँ, आप इसको, अब ये टाइट हो गया, ठीक है जी। ये ठीक है, इसको आप जब टाइट कर लेंगे तो ये आपकी गाड़ी का जो शीशा है ये हवा की वजह से नीचे नहीं आएगा, ठीक है जी। ये हमने इसको टाइट कर लिया, ठीक है जी। अब दोबारा इसको लगाने का क्या तरीका है जी, ये देखिए दोबारा हम इसको ऐसे पकड़ेंगे यहाँ पे, और ये चीज़ यहाँ पे ये यहाँ से अंदर डालेंगे यूँ, ये ऐसे करके। तो पहले आप अपना ऊपर वाला पेज लगा लें इसके साथ, ठीक है जी। ये एक पेज लगाएंगे ये वाला, ये ठीक है जी। इसको आप एक दफ़ा टाइट कर लें, उसके बाद जो दूसरे 2 है वो आप इजीली आप, तो ये एक दफ़ा जब टाइट हो जाएगा फिर आप इस शीशे को अपने को छोड़ दें जाकर, ठीक है जी। ये देखिए आप गिरता नहीं है। अब दोबारा इसको यहाँ पे आप लगा लेंगे, ये भी ये वाला खड़े पे ये ऐसे पेज लगाएंगे, और यहाँ पे इसका बराबर मुँह करें, और ये दोबारा इसको आप यहाँ पे ये फिट कर दें, ठीक है ना जी। और ये वाला जो पेज है ये आप तीसरे नंबर पर ये आप लगा दें, ठीक है जी। इस तरीके से आप अपना ये शीशा जो है आपने ये अपना समझें कि 200 रुपया सिर्फ 10 मिनट का काम है ये, और अपना 200 रुपया ये अपना बचा सकते हैं, ठीक है जी। अगर आप सारे काम गाड़ी के बैक सीट करवाएंगे तो फिर आपको गाड़ी रखनी महंगी पड़ जाएगी, ठीक है जी। तो लिहाजा ये आपने सारे काम खुद कर रहे हैं। ये दोबारा हमने जैसे कहे इसको ये हमने ये जोड़ दिया, ठीक है जी। ये तरीका था जी हमारा गाड़ी का बम्पर जोड़ने का और खोलने का और मिरर को फिट करने का, ठीक है जी। ये मैंने दोबारा औजार अपने, देखिए मेरे पास गाड़ी में औजार और भी पड़े हुए, देखें ना, ये चाबियाँ सारी ये मैंने इसलिए रखा हुआ है कि ये देखें ये जो की है ये 14 नंबर की है और ये 17 नंबर की है, ठीक है जी। आप अपनी गाड़ी के ये पाना होता है, ठीक है जी। गैस की एडजस्टमेंट होती है, और ये 14 नंबर की, ये सब चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। जब ये होंगी एक और चीज़ है जो है प्लास, जिससे हम तार को काटते हैं, ठीक है ना जी। बाज़ औक़ात आपको कोई तार चाहिए होती है, जैसे ये तार देखें अंदर लगी हुई है, अगर आपकी गाड़ी की कोई तार वैसे वायर ख़राब हो गई है, आप ये इधर से तार काट के अपनी गाड़ी का काम चला सकते हैं, ठीक है जी। तो आज आपको हमने बहुत डीपली तरीके से चीज़ें गाइड की हैं, तो इसलिए की हैं कि अक्सर लोग ये शिकवा करते हैं कि जी आप वीडियो जो है आधी बनती है और आप छोड़ देते हैं। तो मैंने कहा चले आज आपको मेरे पास टाइम है तो इसको मैं आप प्रॉपर तरीके से आप तक ये चीज़ें बताऊँ। ये सारे औजार भी देखें, मैंने सारे अपने कपड़े गंदे कर लिए हैं सिर्फ आप लोगों की वजह से, ठीक है जी, ताकि आप लोगों को इस चीज़ का फ़ायदा हो, ठीक है। और देखिए आप बारिश हो रही है, तो बारिश में मेरी गाड़ी की जो वाइपर है वो ख़राब है, ठीक है जी। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो आज के बहुत पसंद आई होगी, क्योंकि मैंने ये बहुत डीपली तरीके से आज वीडियो बनाई है। तो इस तरीके से मेरी वीडियो जो है काफ़ी जो और भी मेरी वीडियो मेरे चैनल में पड़ी हुई हैं, उसके अंदर इस वीडियो में आपको मैं दे दूँगा, लिंक दे दूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों किसी को बहुत शुक्रिया जनाब। अल्लाह हाफ़िज़।